हेलो दोस्तों, आज हम एंड्रॉयड फ़ोन का जो सिम जैक होता है जिसमें चिप भी इंसर्ट होती है उसको हम रिपेयर करेंगे। ये बाटा डैमेज सेट है। तो इसके हम जो इसका जैक है इसमें काफ़ी कार्बन है, तो इसको हम क्लीन करेंगे। क्लीन करने के लिए हमें जो इसके ऊपर की जो जाली होती है इसको निकालना होगा। इसको हम सेफली रिमूव करेंगे। उसके लिए हमने इसको ओपनर को अंदर लगा लिया है और बाकी हम साइड में पेस्ट लगा के आयरन से जो इसका शोल्डर है उसे मेल्ट करेंगे और हल्का सा ओपनर पे प्रेस करेंगे जिससे ओपनर ऊपर आता रहे और हमारी ये जाली है ये रिमूव हो जाएगी। तो एक साइड से हमने इसे रिमूव कर लिया है। अब इसी तरह से हमें दूसरी साइड में भी करना है। इसको आप आराम से करें, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। हमने वीडियो को फॉरवर्ड कर दिया है। तो इस तरह से आप ये देखो, हम जाली को रिमूव कर लेते हैं। इस तरह से आप किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन के जो सिम जैक होता है उसको रिमूव कर सकते हैं। ये देखो, काफ़ी कार्बन है इसमें। इसको हम क्लीन कर लेंगे। क्लीन हमने कर लिया है। अब हम इसकी जो ट्रे है उसको फिर से लगाएंगे। उसको लगाने के लिए आपको जो ये बेस्टेड शोल्डर है इसको रिमूव कर लेना है डिसोल्डिंग वायर से। हमने रिमूव कर लिया है। उसके बाद हम इसको भी क्लीन कर लेंगे। ये सिम इजेक्टर है, जो सिम बाहर आती है उसके यूज़ होता है इसका, उसमें इसका यूज़ होता है। इसको भी हम लगा लेते हैं। सबसे पहले हमें 2 पॉइंट को सोल्ड कर लेना है। उसके बाद हम साइड से इसको सोल्ड करेंगे। जैक को हमने लगा लिया है। अब इसकी जो दो दो पॉइंट हैं इसको हम सोल्ड कर लेंगे। इसको सोल्ड करने के बाद आप साइड से इसे सोल्ड कर लें। ज़्यादा इसमें सोल्डर का यूज़ ना करें, जिससे ज़्यादा यूज़ करोगे तो सोल्डर इसका अंदर चला जाएगा, तो आपका जो इजेक्टर है वो लगेगा नहीं इसमें। सिम ट्रे है जो उसमें लगेगी नहीं। इसलिए आपको सोल्डर का ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। एक प्रिंट इसका इस साइड में, इसको भी हम बिठा लेते हैं। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। हम आपके लिए न्यू ट्रिक की वीडियो लाते रहेंगे इस तरह की।